तेलंगाना दिक्कत न्यूज़ में आप तमाम का खैर मकदम है। बढ़ते हैं खबर की जानिब। चंद्रयान गुट्टा पुलिस स्टेशन हदूद के हाशमाबाद इलाके में मोहम्मद इलियास नामी एक शख्स के मकान के करीब रात देर गए ठहरी हुई मोटरसाइकिल्स को लगा दी गई आग। ये तमाम तर मनाजिर सीसीटीवी फुटेज में कैद हो गए। इस सिलसिले में मकान मालिक की शिकायत के बाद पुलिस ने एक केस रजिस्टर करते हुए तहकीकात का आगाज कर दिया है। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरी कर लें। आलमी, मुल्की, रियासती, मुकामी खबरों के लिए देखते रहिए आपका अपना चैनल तेलंगाना दक्कन न्यूज़।